हाय एवरीवन, ये डॉग हमारे पास आया था, रेस्क्यू करके हम लेके आए थे 3-4 दिन पहले। इसके यहाँ पे थाई पे बहुत बड़ा एक कट लगा हुआ था और उसकी वजह से काफी सफर कर रहा था स्पीड पे, तो हम रेस्क्यू करके लेके आए हैं और यहाँ पे इसका ट्रीटमेंट कर रहे हैं। 3-4 दिनों में इसकी इतनी इम्प्रूवमेंट हो चुकी है और जल्दी ही शायद धीरे धीरे अभी ठीक हो जाएगा, फिर हम इसको वापस छोड़ देंगे।